ML1 यानी मेन लाइन कराची से पेशावर तक मरकजी रेलवे लाइन को कहा जाता है। यह रेलवे लाइन केमाड़ी रेलवे स्टेशन से शुरू होती है, जबकि इसका इख्तिताम पेशावर के कैंट रेलवे स्टेशन पर होता है। इस रेलवे लाइन की लंबाई 1687 किलोमीटर है। केमाड़ी से पेशावर तक इस लाइन पर 184 रेलवे स्टेशन है। पाकिस्तान की 75% कार्गो और मुसाफिर ट्रैफिक इसी लाइन को इस्तेमाल करती है, यानी जो फ्रेट ट्रैफिक है वो भी इसी लाइन के थ्रू जाती है। ये रेलवे लाइन 1861 और सन 1900 के वस्त में बिछाई गई थी। अब इस रेलवे लाइन को अपग्रेड करने की मंजूरी दी गई है। पेशावर से कराची ML1 मंसूबे पर तकरीबन 6 अरब 8 अरब डॉलर की लागत आएगी, जिसकी 90% मुआवनत चीन करेगा। मंसूबे के तहत कराची से पेशावर तक 1872 किलोमीटर ट्रैक बनेगा, जिस पर ट्रेन की 160 किलोमीटर की स्पीड होगी। पहले 110 से बढ़ाकर इसकी स्पीड 160 हो जाएगी। लाहौर से कराची का सफर 7 घंटे में मुहित होगा। पिंडी से लाहौर 2.5 घंटे, जबकि लाहौर और मुल्तान का सफर 2 घंटे का हो जाएगा। ML1 मंसूबे के तहत कराची से पेशावर और फिर टेक्सला से हवेलिया तक रेलवे ट्रैक को अपग्रेड और डबल किया जाएगा। हैदराबाद से मुल्तान के दरमियान तवील तरीन 749 किलोमीटर का ट्रैक भी डबल और अपग्रेड होगा। नए और बेहतर रेलवे ट्रैक से मुसाफिर ट्रेनों की रफ्तार 110 से बढ़कर 160 किलोमीटर फी घंटा हो जाएगी। ML1 मंसूबे के तहत हवेलिया के करीब जदीद खुसूसियात की हामिल ड्राईपोर्ट तामीर की जाएगी। यह मंसूबा 1 से 2 लाख मकामी अफराद को रोजगार भी फराहम करेगा। इस मंसूबे पर काम के आगाज का जायजा लिया जाए तो पहले मरहले पर सिर्फ 2.44 बिलियन डॉलर की तामीराती काम शुरू किया गया है। इसका आगाज 1 जनवरी 2021 से होगा, जबकि दिसंबर 2024 के दरमियान यह मंसूबा मुकम्मल होगा और इसमें पेशावर, रावलपिंडी और लाहौर के माबैन 527 किलोमीटर तवील ट्रैक की तामीर भी शामिल है। दूसरे मरहले का आगाज पहले मरहले की तकमील के 1 साल बाद होगा और इस पर 2.77 बिलियन की लागत आएगी। इस मरहले का आगाज 2 जनवरी 2022 से होगा, जबकि तकमील 2026 से होगी। दिसंबर में इसकी तकमील हो जाएगी। इस दौरान लाहौर से हैदराबाद तक 521 किलोमीटर तवील ट्रैक को अपग्रेड किया जाएगा।